Hello student, welcome back. In this lecture, I'm going to discuss various methods of tachometric surveying. These methods are based on the instrument, and the first method is Stadia system. So Stadia system is inside the telescope in the front of lens at the position of IP object lens. So first of all, I'm just drawing a telescope having a lens. So here we have the Stadia system like this, in which we have a crosshair. So this is we already covered. So the first one is upper, then the center one is middle one, this is the upper one and the lower one, right? So if this Stadia mechanism is fixed inside this telescope, if this Stadia here, I am going to draw the figure of Stadia like this is the upper one, this is the lower one. If I am not able to change the position of upper one and the lower one, then the method is known as fixed air method. And the 90% tachometric surveying is conducted by the fixed air method. Okay, but in some special kind of telescope, we have some adjustment for the upper crosshair and lower crosshair, so that I can change the position of upper crosshair and lower crosshair like this. I can shift this position to the smaller value like this, or I can shift the position of upper crosshair and lower crosshair to the higher value like this, okay, with the help of screw which is provided at the top at the top of the telescope, right? So whenever this Stadia of upper and lower can be movable inside the telescope, then the process or the method is known as movable air method, right? Now I'm going to discuss few diagrams so that I can understand, I can justify this tangential method easily for you. So first of all, we have certain things like this. We have three lines. And this is my S2, which is the distance between S1 to S3. So this is the value of S, right? So we have these three rays. The first one is your outer rays, and the last one is your inner rays, and the middle one is middle ray, or you can say the line of axis. In this case, the angle between these outer and inner rays is equal, and let's take this is the alpha. So alpha is the angle by outer and inner, or you can say the bottom rays to the middle rays. Okay, so this is the things we have like this. अब Stadia method में हमारे पास Stadia concept होता है. तो अब मैं इस figure को diagram के according आने वाले टाइम पे जब भी मेथड डिस्कस करूंगा तो मैं इसे इस तरीके से डिनोट करूंगा लाइक दिस. ओके, सो यू कैन अंडरस्टैंड इजीली. इस केस में जो टेलीस्कोप है वो क्या है, हॉरिजॉन्टल है, ठीक है, बिल्कुल हॉरिजॉन्टल है. तो दिस इज द फिगर वन, बट किसी किसी केस में जो टेलीस्कोप होता है वो हॉरिजॉन्टल ना होके इंक्लाइंड पोजीशन में होता है, ठीक है. तो इंक्लाइंड पोजीशन में होगा तो एक एक्सेस ऑफ टेलीस्कोप भी बनती है, जिसको हम लाइन ऑफ एक्सेस कहते हैं इस तरीके से, ठीक है. तो ये लाइन ऑफ एक्सेस एक हॉरिजॉन्टल लाइन से जो एंगल बनाती है वो है थीटा, राइट. तो हम इसको कहते हैं लाइन ऑफ एक्सेस, ठीक है. तो जनरली जो मिडिल वाली रेज होती है, मिडिल वाली जो रे होती है वो लाइन ऑफ एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रही होती है. इन दिस केस दिस थीटा इज द एंगल ऑफ
telescope, right? The angle of telescope or the angle of by which this telescope is inclined. तो थीटा एंड अल्फा के बारे में आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना, ठीक है? इन द स्टीडिया मेथड वी यूज स्टीडिया, अपर स्टीडिया एंड लोअर स्टीडिया एंड द क्रॉस हेयर, राइट? बट इन टेंजेंशियल मेथड वी डोंट हैव एनी काइंड ऑफ स्टीडिया. उस केस में जो टेलीस्कोप होता है हमारा, ठीक है, अभी ये क्या है, लेबल्ड कंडीशन में है. तो जब लेवल कंडीशन में इसके अंदर जो स्टीडिया होता है, ठीक है, ये स्टीडिया में कोई भी अपर एंड लोअर क्रॉस हेयर नहीं होता है. इसमें सिर्फ एक ही क्रॉस हो रहे हेयर होता है जो आप यहाँ पे देख सकते हो. यहाँ पे मैं लेंस बनाता हूँ. तो इसमें अगर मुझे सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इससे जब मैं एक फर्स्ट रीडिंग देखूँगा तो ये मेरी जो होगी लेबल्ड है. तो ये मेरा जो फर्स्ट रीडिंग है, This gives me the value of S2, ठीक है, which is the line of axis, right? उसके बाद इसको मैं रोटेट करूंगा एक सर्टेन डिग्री पे, which is alpha. अभी alpha मेरा 5-10 डिग्री जितना भी है मैं उसको ले सकता हूँ अपने अकॉर्डिंग. तो सपोज मैंने एज्यूम करें कि अल्फा की वैल्यू 5 डिग्री है, तो ये टेलीस्कोप क्या कर दिया, मैंने रोटेट कर दिया. तो ये जो लाइन ऑफ एक्सिस है ये भी रोटेट हो जाएगी. तो अब ये जो टेलीस्कोप होगा यहाँ से एक और लाइन बनेगी, क्योंकि इस तरीके से होगा, हम इसे रब करके फिर से बनाएंगे, ठीक है. तो ये फर्स्ट रीडिंग आ गई आपकी. आपने जो स्टीडिया रॉड था, स्टीडिया रॉड को आपने कहाँ पे प्लेस कर रखा है, बी पॉइंट पे प्लेस कर रखा है, लाइक दिस. दिस इज द बी पॉइंट. ए पॉइंट पे आप टेलीस्कोप को अब आपने क्या कर दिया, 5 डिग्री रोटेट कर दिया. तो इस वजह से जो टेलीस्कोप हो गया वो आपका इस तरीके से चला जाएगा, ठीक है. तो लेंस तो आपका यहीं पे रहा. तो इस लेंस से अब क्या होगी, लाइन ऑफ एक्सिस चेंज हो गई. अभी लाइन ऑफ एक्सिस का यहाँ पे आपने क्या कर रखा है, 5 डिग्री रख रखा है, ठीक है. इस यहाँ पे अभी आपका थीटा इक्वल टू अल्फा के बराबर रखा है 5 डिग्री. तो यहाँ से आपने ये आपने ले लिया जब ये रीडिंग आई स्टीरियर रॉड पे, दिस इज द रीडिंग ऑफ एस वन. सिमिलरली थर्ड टाइम में आप इस टेलीस्कोप को क्या करोगे, इस तरीके से नीचे की तरफ 5 डिग्री रोटेट कर दोगे. तो अगर हम रब करें फिर से, तो हमारा जो टेलीस्कोप होगा वो अब इस तरीके से होगा, और यहीं से हम अपने स्टीडिया रॉड को देखेंगे. सो दिस मस्ट बी माई S3 वैल्यू. तो ये एंगल यहाँ पे कितना है, 5 डिग्री है अपर की तरफ, नीचे की तरफ कितना है, 5 डिग्री है. अब ये 5 डिग्री एंगल हमने कैसे अचीव किया, बाय द रोटेशन ऑफ दिस टेलीस्कोप. जब हम इस तरीके का मेथड करते हैं विच इज़ वेरी टाइम टेकिंग, तो वो जो प्रोसीजर होता है वो हमारा टेंजेंशियल मेथड होता है, ओके. सो दीज आर द मेनली टू मेथड, बट हम जो काम करते हैं वो होता है हमारा फिक्स्ड हेयर मेथड पे, फिक्स्ड हेयर मेथड पे होता है. अब हम इस फिक्स्ड हेयर मेथड के कुछ केसेस को डिस्कस करते हैं, कैसे कैसे केसेस फील्ड में या कैसे कैसे चैलेंजेस हमारे पास फील्ड में आते हैं, जिसकी वजह से जो डिस्टेंस का फॉर्मूला है हमारा, हमने लास्ट वीडियो में निकाला था, विच इज इक्वल टू डी इक्वल टू के एस प्लस सी, ये किस तरीके से चेंज होता है. तो आइए देखते हैं केस वाइज. सपोज आई एम गोइंग टू डिस्कस द केस वन हेयर, बट इसमें हमें क्या करना है कि मैंने अपना जो टैकोमीटर है वो ए पॉइंट पे रखा है, और बी पॉइंट का मुझे डिस्टेंस निकालना है फ्रॉम द ए पॉइंट. अब मैं यहाँ पे तो आपको दोनों चीज़ बताऊँगा कि डिस्टेंस के साथ साथ हम लेवलिंग भी कैसे कर सकते हैं, सो दैट यू कैन ईजिली अंडरस्टैंड. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव ए बेंच मार्क, लाइक हेयर द बेंच मार्क बी. तो यहाँ पे हम अपना स्टाफ या स्टीडिया रॉड रखेंगे. तो जब हमने यहाँ पे स्टाफ और स्टीडिया रॉड रखा, तो फर्स्ट रीडिंग जो हमने ली वो हमने बेंचमार्क के ऊपर ली, तो जिससे जो हमारी स्टीडिया की रीडिंग आई वो H1 रीडिंग आई, ठीक है. तो अगर बेंचमार्क यहाँ पे 100 मीटर होगा, तो यहाँ पे जो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट होगा एट ए पॉइंट, विच इज एट ए पॉइंट कितना हो जाएगा हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट, ये हो जाएगा हमारा हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट एट ए पॉइंट विल बी इक्वल टू 100 मीटर प्लस H1, ठीक है. तो ये हमारा
हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट हो गया। और अगर मुझे रिड्यूस लेवल निकालना है बी पॉइंट का, तो उसके लिए मुझे क्या करना था, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट एट ए पॉइंट माइनस, जब मैं फर्स्ट रीडिंग मैंने यहाँ ली, ठीक है, स्टीडिया को बेंचमार्क पर रखा फर्स्ट रीडिंग, सेकेंड रीडिंग मैंने यहाँ ली, ठीक है, तो सेंटर वाला था क्रॉस हेयर, क्रॉस हेयर भी हमारे पास इस तरीके से होता है अपर एंड लोअर, तो सेंटर वाले की हम बात कर रहे हैं, तो सेंटर वाले से ही हम रीडिंग ले रहे हैं, तो सेंटर वाले से जब हमने इसको कट किया स्टीरियर रॉड पे, तो यहाँ पे जो हमारी हाइट आई बी के ऊपर वो आई हमारी एच, क्लियर। सो दिस इज माई एच पॉइंट, सो आई कैन से दैट रिड्यूस लेवल एट बी विल बी इक्वल टू हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट एट ए माइनस एच, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी जो बी का रिड्यूस लेवल है विद रिस्पेक्ट टू बेंचमार्क जो 100 मीटर है वो हमारी रीडिंग निकल जाएगी, यानी कि हम इस तरीके से कहते हैं रिड्यूस लेवल एट बी विल बी इक्वल टू हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट एट ए कितना है 100 मीटर प्लस एच वन माइनस एच, ठीक है। तो ये इस तरीके से हम रिड्यूस लेवल निकालते हैं केस वन में, जहाँ पे हमारा टेलीस्कोप क्या है वो लेवल है, यानी कि जो थीटा की वैल्यू है, थीटा की वैल्यू है क्या, वो जीरो। थीटा क्या है, अभी हमने लास्ट उसमें बताया था, थीटा हमारा एंगल है, एंगल ऑफ टेलीस्कोप, ठीक है, क्योंकि अभी लेवल्ड है तो एंगल ऑफ जो ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, विच इज अ लाइन ऑफ एक्सिस, लाइन ऑफ एक्सिस जो हॉरिजॉन्टल प्लेन के साथ क्या कर रही है, जीरो डिग्री बना रही है, ठीक है। तो इसी से अब हम डिस्टेंस निकालेंगे ए और बी के बीच में, ठीक है, ए से बी के बीच में डिस्टेंस निकालेंगे, हमने रिड्यूस लेवल ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिया। तो ए से बी के बीच में डिस्टेंस निकालने के लिए हम अब क्या करेंगे, सेंटर वाले को हमने मेजर किया विच इज एच वन, उसको हमने एच टू मेजर कर लिया, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, यहीं से अब मैं ये लाइन डायग्राम बना रहा हूँ, तो ये हमारा इस तरीके से एस वन एंड एस थ्री की रीडिंग यहाँ पे मिली है एट द स्टीरिया रॉड पे। तो ये जो एंगल है ये अल्फा, ये दोनों के लिए क्या होगा, सेम होगा, आउटर और बॉटम के लिए, आउटर और इनर रेज के लिए सेम होगा, जो कि मिडिल वाली रेज है, ये हमारी मिडिल रेज है, ठीक है। सो ये हमारा फर्स्ट केस है, राइट। इस केस में द डिस्टेंस बिटवीन एस वन एंड एस टू, इसको ध्यान दीजिए क्योंकि ये आगे आगे काम आएगा, द डिस्टेंस बिटवीन एस वन एंड एस थ्री इज इक्वल टू योर कैपिटल और स्मॉलर एस, या कैपिटल एस जो भी एज्यूम करना कर लीजिए। तो यहाँ पे हमें ये चीज पता चल गई है, ठीक है। सो दिस इज अ लाइन डायग्राम, तो ये केस फर्स्ट है, इस केस में हमारे पास कोई दिक्कत नहीं है। जो फॉर्मूला यहाँ पे बनता है डी का जो फॉर्मूला बनता है, डिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी इज इक्वल टू एफ अपॉन आई एस प्लस एफ प्लस डी, ये हमारा फॉर्मूला बनता है, या फिर हम इस फॉर्मूले को इस तरीके से ले सकते हैं के एस प्लस सी। तो इस केस में हमारा फॉर्मूला डजंट चेंज, बिकॉज द केस वन वेन द पॉइंट्स ए कॉमा बी, और यू कैन से द टेलीस्कोप इज लेवल, राइट। अब हम केस टू की बात करते हैं, जहां पे ए और बी एक लेवल्ड पॉइंट में ना होके, जहां पे हमें ये टेलीस्कोप को क्या करना पड़े, थोड़ा सा रोटेट करना पड़े। तो हम अब क्वेश्चन करते हैं केस टू का। सो दिस इज अ केस टू इन विच द पॉइंट बी इज अबव फ्रॉम द पॉइंट ए, ड्यू टू विच आई हैव टू रोटेट माई टेलीस्कोप इन दिस डायरेक्शन सो दैट माई एक्सेस ऑफ लाइन विल बी चेंज लाइक दिस। तो ये मेरी एक्सेस ऑफ लाइन इस तरीके से मेरी क्या होगी, चेंज होगी। तो द फर्स्ट पॉइंट विच इज टेकन फ्रॉम द सेंटर ऑफ क्रॉस हेयर, जो हमारा स्टीडिया है उसके सेंटर से, मैंने यहाँ पे से सेंटर से जो वैल्यू देखी है स्टीडिया रॉड की, वो मेरी क्या होगी, एस वैल्यू होगी, राइट। सिमिलरली जब मैं इसको अपर वाले से देखूंगा, तो अपर वाले से देखने पे मुझे क्या मिलेगा, आउटर रेज की वैल्यू मिलेगी लाइक दिस। सो दिस इज माई एस वन एंड हेयर वी हैव दी एस टू, एंड नाउ आई हैव द लोअर लिम्ब की वैल्यू जब देखेंगे, तो लाइन डायग्राम के अकॉर्डिंग क्या होगा, वो इस तरीके से हमारा क्या होगा, एस थ्री होगा, ठीक है। और जो हमारी एस हो गई वो हमारी कहाँ से कहाँ तक हो गई, एस वन से एस थ्री के बीच की एस हुई, क्लियर। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे
सर्वेइंग की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग सर्वेइंग इज द हॉरिजेंटल डिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी पॉइंट. तो अकॉर्डिंग टू सर्वेइंग वी हैव टू फाइंड द डिस्टेंस बिटवीन ए एंड डी विच इज लेवल डिस्टेंस. ठीक है, बट जो फॉर्मूला हमें देता है वो फॉर्मूला हमें किसकी लेंथ देता है, वो इंक्लाइंड वैल्यू की लेंथ देता है, दैट इज योर एल. सो अभी के लिए क्या है, जो फॉर्मूला हम यहाँ लगा रहे हैं तो एल इक्वल टू क्या है, के एस प्लस सी. तो ये फॉर्मूला हमने लास्ट टाइम पढ़ा था, के एस प्लस सी. तो ये जो है वो एल डिस्टेंस के है, लेकिन हमें एल नहीं निकालना, दैट इज योर स्लोप डिस्टेंस. हमें फाइंड करना है हॉरिजेंटल डिस्टेंस विच इज योर डी. तो इस केस में हमें थोड़ी सी चीज़ें पर ध्यान देना होता है कि कैसे हम इस चीज़ को सॉल्व करते हैं. ठीक है, तो दिस इज द फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव एक्सटेंड दिस लाइन. तो ये जो लाइन ऑफ एक्सेस है जो कि टेलीस्कोप की एक्सेस भी है, ये आपका थीटा डिग्री है. ठीक है, तो ये ऊपर की तरफ हमने रोटेट कर रहा है. अगेन वी हैव द स्मॉलर एंगल दैट इज अल्फा एंड हेयर द डाउनवर्ड अल्फा. तो अल्फा भी हमने यहाँ पे मेंशन किया. ठीक है, एक और चीज है, क्योंकि हमने जब सेंटर से वैल्यू ली है वो S2 है, तो S2 से B पॉइंट की दूरी को हम क्या लेते हैं, H लेते हैं एज कम्पेयर टू प्रीवियस फिगर में भी हमने इस तरीके से किया था इसको. ये देखिए, सेंटर पॉइंट से B पॉइंट की डिस्टेंस H लिया था, तो यहाँ पे हमारा ये क्या हो गया, H हो गया. S आपको पता है, S कहाँ से कहाँ तक की है, S S1 से S3 के बीच की. ठीक है, तो ये H किस लिए ज़रूरी है, ये H इसलिए ज़रूरी है ताकि हम रिड्यूस लेवल निकाल सकें लेवलिंग करते हुए. तो ऑब्वियसली इफ़ आई नो द हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट एट A, अगर मुझे हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट पता है A पॉइंट पे, वो मैं कैसे लूँगा, वो मैं किसी यहाँ से पीछे ले जाऊँगा और किसी बेंचमार्क को देखूँगा, वहाँ से मुझे पता चल जाएगी. तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट ऑफ A में से अगर मैं माइनस कर दूँ हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट की, जो लाइन बनेगी वो तो इस तरीके से बनेगी. इसके लिए हम एक दूसरा एक्सिस ले लेते हैं, वो कुछ इस तरीके से बनेगी हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट से. ठीक है ना, इस तरीके से बनी. तो अगर इसमें मैं ये वाला पॉइंट ऐड कर दूँ, ये वाली हाइट ऐड कर दूँगा, ये दिस इज योर हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट HI at A point. ठीक है, तो ये हमारी height of instrument है at A point. इसमें अगर मैं ये वाला point add कर लूँ, इसको मैं ले लेता हूँ अभी के लिए Z. तो अगर मैं Z add कर लूँ, HI plus Z add कर लूँ, so I can get the point, I can get the point of, ठीक है, मैं इस तरीके से फाइंड कर सकता हूँ इसमें. ठीक है, आई कैन गेट द रिड्यूस लेवल ऑफ बी पॉइंट. क्लियर, एच आई भी हमारा मीटर में होगा, 100 प्लस समथिंग प्लस ये जो जेड डिस्टेंस अगर हम ऐड कर ले तो हमें रिड्यूस लेवल मिल जाएगा बी पॉइंट. तो ये हमारा रिड्यूस लेवल निकालने का तरीका था. ठीक है, उसके लिए एच की जरूरत पड़ेगी हमें, वो अभी हम समझेंगे इस एच को हम कैसे फाइंड करेंगे. तो सबसे पहले अगर ये थीटा रोटेट हुआ है, ठीक है, तो डिस्टेंस डी ये है, तो इसके बीच के लिए हम एक ट्रायंगल बनाते हैं, छोटा सा ट्रायंगल. आप देखिए, दिस इज योर एल, दिस इज योर डी, दिस इज योर एंगल थीटा. यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ डी. तो डी की वैल्यू क्या होगी, डी की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी, एल कॉस थीटा, राइट. तो डी की वैल्यू एल कॉस थीटा, वेयर एल की वैल्यू क्या है, यहाँ पे एल की वैल्यू के एस प्लस सी है. ठीक है, जो कि हमने टैकोमेट्रिक के प्रिंसिपल से भी पढ़ा है कि इस तरीके से निकलती. और यहाँ पे इस चीज़ को हम वी ले लेते हैं, दिस इज योर वी, ये रिड्यूस लेवल निकालने का काम आएगा. दिस वी इक्वल टू एल साइन थीटा. ठीक है, तो क्वेश्चन ये है कि आप ये एल की वैल्यू यहाँ पे कैसे होगी. ठीक, अगर आपने ध्यान दिया होगा इस वाले फिगर में, दिस बेस लेंथ एस इज योर बेस लेंथ, दिस बेस लेंथ इज परपेंडिकुलर एट दिस पॉइंट. सेंटर पे क्या है, परपेंडिकुलर है.
लेकिन अगर हम यहाँ का फिगर लेंगे तो यहाँ पे परपेंडिकुलर नहीं है, बेस लेंथ एस इज नॉट परपेंडिकुलर, तो जो हमारा ट्रायंगल बन रहा है वो कुछ इस तरीके से बन रहा है, ये ऐसे ठीक है, और जो हमारा एस है वो अभी के लिए क्या हो रहा है, इस तरीके से हो रहा है ठीक है, और हमारी जो सेंटर लाइन है वो इस तरीके से जा रही है ठीक है, विच इज नॉट परपेंडिकुलर। नाउ आई एम जस्ट रोटेट दिस ब्लू लाइन इन दिस डायरेक्शन, यहाँ से इसको इस तरीके से रोटेट करो, यहाँ से इसको इस तरीके से रोटेट करो अबाउट द सेंटर, सो दैट इट विल लुक लाइक दिस। अगर मैं इसको इस तरीके से रोटेट कर दूं, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, यहाँ पे 90 डिग्री आ जाएगा ठीक है। तो अब मुझे ये एंगल निकालना है कि ये जो मैंने रोटेट किया है ये कितना रोटेट किया है, राइट। आपको पता है कि अगर अब मैं एक्सटेंड करूं दिस लाइन ऑफ एक्सिस, लाइन ऑफ एक्सिस को अगर एक्सटेंड करूं पीछे, तो ये हॉरिजॉन्टल के साथ कितना बना रही है, थीटा बना रही है। इसको मैं इधर एक्सटेंड कर देता हूं, अगर ये थीटा होगा तो ये वाला एंगल कितना होगा, अभी मैं आपको सिंपल करके बता देता हूं ठीक है। तो ये वाला एंगल की हम बात कर रहे हैं, दिस वाला, ये वाला एंगल कितना होगा, इसकी वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी क्योंकि ये तो इस तरीके से बनेगा ठीक है। सो दिस इज थीटा, तो ये बनेगा आपका 90 माइनस थीटा डिग्री क्लियर। तो ये वाला एंगल आपका 90 माइनस थीटा डिग्री है। आपने क्या करा, आपने इस लाइन को रोटेट किया सो दैट इट विल लाइक लुक लाइक दिस ठीक है। तो इसको करने से क्या मिला आपको, आपको इसको करने से यहाँ पे 90 डिग्री मिला, यानी कि अगर मैं नाम दे दूँ, दिस इज योर ए पॉइंट, दिस इज योर बी पॉइंट, हेयर वी हैव अ सी पॉइंट एंड आई हैव, दिस इज द डी पॉइंट ठीक है। तो ये क्या है आपका एंगल ए बी सी है ठीक है, और अब आपने क्या किया, एंगल ए बी डी को भी क्या कर दिया, 90 कर दिया, 90 डिग्री कर दिया। तो अगर आप देख ध्यान देंगे तो ये वाला जो एंगल है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये भी क्या है, 90 डिग्री। अब अगर आपको एंगल ए डी ए बी डी को तोड़ना है, तो एंगल ए बी डी आपका क्या है, एंगल ए बी सी प्लस एंगल सी बी डी है, विच इज इक्वल टू 90 डिग्री ठीक है। और एंगल ए बी सी की वैल्यू आपके पास ऑलरेडी 90 माइनस थीटा डिग्री है, तो हम अगर यहाँ पे वैल्यू रख लें एंगल ए बी सी की जो वैल्यू है वो यहाँ पे हमें रख लें, तो कितनी हो जाएगी, ये हमारी हो जाएगी 90 माइनस थीटा प्लस एंगल सी बी डी इक्वल टू 90 डिग्री, 90 से 90 डिग्री कट जाएगा, तो एंगल सी बी डी इक्वल टू थीटा डिग्री। यू कैन सी दैट एंगल सी बी डी, तो इसको हम थोड़ा सा और रख करेंगे, अब हमारे पास कौन सा एंगल है, एंगल ये वाला एंगल हमारी क्या कितने हैं, थीटा डिग्री है, और इसको भी हम यहाँ पे रब कर देते हैं। तो हमने रोटेट कितना किया, थीटा डिग्री रोटेट किया है। तो हमने एस को कितना रोटेट कर दिया, हमने एस को थीटा डिग्री रोटेट किया है राइट। यानी कि एल की वैल्यू में जो एस है, L की वैल्यू में के एस प्लस सी जो S है वो हमने रोटेट कर दिया है, तो इसकी वैल्यू पहले, अगर कोई चीज़ S ऐसे थी और इसको हमने रोटेट कर दिया लाइक दिस सो दैट इट विल गिव यू 90 डिग्री एंगल, और इसके बीच में जो एंगल है वो थीटा है ठीक है, ये S बाई टू इधर है और S बाई टू लेंथ इधर है, इसको भी हमने क्या करा है, रोटेट करा है, कितना करा है, थीटा डिग्री रोटेट किया है ठीक है। तो मुझे किस चीज़ में इंटरेस्ट है, मुझे बस यहाँ से लेकर ये जो आपने यहाँ तक रोटेट किया है इसकी लेंथ में इंटरेस्ट है ठीक है। तो इसकी लेंथ जब हम निकालेंगे तो इसकी लेंथ जो निकलेगी वो निकलेगी एस कॉस थीटा राइट, समझ में बात आ गई।
तो यहाँ पे जो हमारा S था उसको हमने इस तरीके से परपेंडिकुलर लिया है, राइट। तो परपेंडिकुलर लेने से इस S की जो लेंथ है, ये जो स्टीडिया लेंथ है, ये चेंज हो गई। नाउ द वैल्यू ऑफ दिस Y पोर्शन विल बी S cos थीटा। तो बस इतना सा चेंज करना था। इस चेंज की वजह से देखिए हमारा क्या क्या चीज़ें चेंज हो जाएगा। जो D की वैल्यू हो जाएगी, डी की वैल्यू जो हो जाएगी वो हो जाएगी एल कॉस थीटा। दिस इज द वैल्यू ऑफ डी। डी इक्वल टू एल की जगह पे क्या है, के एस कॉस थीटा प्लस सी। ये तो एल की वैल्यू है, मल्टीप्लाई कॉस थीटा, ठीक है। तो डी इक्वल टू के एस कॉस स्क्वायर थीटा प्लस सी कॉस थीटा। तो इस तरीके से हमने डी की वैल्यू निकाली। एंड दिस इज माई डिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी इन केस ऑफ दिस थिंग्स इन विच द बी पॉइंट इज अपवर्ड, राइट। अब यहाँ पे मैंने ये वी की वैल्यू क्यों निकाली होगी। देखिए वी की वैल्यू इसलिए निकाली, वी की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है। वी की वैल्यू आपकी, अगर मैं इस फिगर को इंक्रीज थोड़ा सा इनलार्ज करें, तो वी की वैल्यू आपकी जो हॉरिजेंटल एक्सेस है यहाँ से लेकर यहाँ तक आपकी वैल्यू क्या थी, यहां तक ये वैल्यू आपकी है डी, राइट। ये वैल्यू आपकी है एल, क्लियर। तो यहां से लेकर यहां तक की वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, वी हो जाएगी, जो हम इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, ठीक है। अब इस वी वैल्यू में अगर आपकी ये एच वैल्यू ऑलरेडी नोन है, ये एच एच वैल्यू आपने कैसे निकाली, ये एच वैल्यू आपने स्टीडियर रॉड से निकाली विद द हेल्प ऑफ द सेंटर ऑफ क्रॉस हेयर। तो जब आपने ये एच की वैल्यू यहाँ से निकाल दी, तो वी में से अगर आप एच माइनस करेंगे यू विल गेट जेड। और इस जेड की वैल्यू को आपको कहाँ रखना है, इस जेड की वैल्यू को आपको यहाँ पे रखना है, सो दैट यू विल गेट द रिड्यूस लेवल ऑफ बी पॉइंट। तो इसीलिए ये वी की वैल्यू हमें यहाँ पे ज़्यादा जरूरत पड़ गई। सो वी हैव द केस थर्ड। केस थर्ड में हम और सिंपल करेंगे चीज़ों को। ये हमारा यहाँ पे टैकोमेट्रिक स्टैंड है, दिस इज माई ए पॉइंट, हेयर आई हैव द बी पॉइंट। बी पॉइंट पे हमारा क्या होगा, बी पॉइंट हमारा स्टीरिया रॉड होगी इस तरीके से, ठीक है। दिस इज योर एस डी। अब यहाँ पे हम जो स्टीरिया रॉड है ये 90 डिग्री ग्राउंड लेवल की जगह पे हम इसको क्या करेंगे, रोटेट कर देंगे, ठीक है। तो जब हम इसको रोटेट करेंगे तो अब ये स्टीरिया रॉड क्या हो जाएगी हमारी, इसको हम कितना रोटेट कर रहे हैं, इसको हम थीटा डिग्री रोटेट कर रहे हैं, वही थीटा। देखो इसको रोटेट करने से क्या फायदा होगा वो अभी हम देखते हैं। जहाँ पे हमने एस की वैल्यू के साथ छेड़खानी करी थी वो यहाँ पे नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये हमने पहले ही इसको इस तरीके से रोटेट करके क्या कर दिया है, क्योंकि जब यहाँ से आपका लाइन ऑफ एक्सिस बनेगा तो अब ये जो लाइन ऑफ एक्सिस यहाँ पे बनेगा वो क्या करेगा, 90 डिग्री मारेगा, ठीक है। इस केस में दिस इज योर थीटा, हमने इसको कितना रोटेट किया है, इसको हमने रोटेट किया है यहाँ, थीटा रोटेट किया। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट की लाइन बनेगी इस तरीके से, बेंचमार्क पीछे से लेते हुए, ठीक है। सो पहले ओरिजिनली आपका कहाँ पे था, यहाँ पे था, तो बी पॉइंट आपका क्या है, ये है। बट अब जो लेंथ आएगी वो कहाँ से कहाँ तक आ रही है, वो यहाँ से यहाँ तक की आएगी, ठीक है। तो अभी आप देख लीजिए कि ये फिगर किस तरीके से बना। मैं इसको पॉइंट दे देता हूँ, दिस इज द ए डैश पॉइंट एंड हियर वी हैव द बी डैश पॉइंट, ठीक है। वी नो वी आई कैन फाइंड द लेंथ ऑफ दिस ए डैश एंड बी डैश, हाउ, विद द हेल्प ऑफ एल, एंड एल इक्वल टू के एस प्लस सी, जो कि फॉर्मूला हमारा टैकोमेट्री के प्रिंसिपल से निकल रखा है, ठीक है। उसके बाद ये एस कैसे निकालना है, एस हमने कैसे निकालना है, ये आउटर मारा, ये इनर का हमने यहाँ पे मारा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये हमारी जो डिस्टेंस होगी ये हमारी क्या है, एस है, ठीक है, राइट। दिस एस वन टू एस थ्री, दिस एस टू। एस हमारा क्या हो गया, एस वन से एस थ्री के बीच की डिस्टेंस होगी। तो ये तो एस भी निकल गया हमारा, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत यहाँ पे ये है कि एक्चुअल में
अगर हम यहाँ पे डी का फॉर्मूला लगा भी दें तो डी का फॉर्मूला क्या होगा, एल कॉस थीटा प्लस यहाँ पे यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस पे इंक्लूड होगी। ठीक है, तो इस डिस्टेंस को भी हमें ऐड करना है, क्योंकि जब हम स्टीरियो रॉड को रोटेट करते हैं तो इसकी वजह से जो उसकी पोजीशन बी के नीचे लाइन बननी थी वो थोड़ा आगे शिफ्ट हो जाती है, तो इस गैप को हमें इंट्रोड्यूस करना है। अब इस गैप को इंट्रोड्यूस प्लस करने के लिए हम एक ट्रायंगल बना दें, अगर इस तरीके से, विच इज़ योर एस वन और एस थ्री, तो ये वैल्यू कितनी होगी, एस हो गई, रोटेट कितना किया आपने इसको, अगर आपने यहाँ 90 डिग्री से यहाँ इसको रोटेट थीटा किया है, ठीक है, तो ये थीटा होगा, तो ये कितना होगा, थीटा होगा, इस हिसाब से ये हो जाएगा एस कॉस थीटा, ये हो जाएगा एस साइन थीटा, तो यानी कि जो गैप है इसकी जो वैल्यू है वो क्या है, एस साइन थीटा है, और यहाँ पे हमें ये एस साइन थीटा को प्लस कर देना है, राइट। इसके बाद हमें जो डी का फॉर्मूला है वो क्या हो जाएगा, एल की जगह क्या हो जाएगा, के एस कॉस थीटा प्लस सी कॉस थीटा प्लस एस साइन थीटा, सो दिस इज योर वैल्यू फॉर एग्जैक्ट डी, वेयर डी इज द डिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी। सो दिस इज द केस थर्ड व्हेन यू रोटेट योर स्टीरिया रॉड इन सच ए मैनर दैट द लाइन ऑफ एक्सिस, दिस इज द सेंटर वन इज द लाइन ऑफ एक्सिस या एक्सिस ऑफ टेलीस्कोप विल परपेंडिकुलर बाइसेक्ट योर स्टीरियो रॉड, विल परपेंडिकुलर बाइसेक्ट योर स्टीरियो रॉड। तो ये थर्ड केस है। सो एनी फर्स्ट सेकेंड थर्ड केस के बेसिस पे आपका क्या बनता है, न्यूमेरिकल बनता है। बस आपको ध्यान ये देना है कि थीटा की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे, एस की वैल्यू क्या होगी, एस की वैल्यू एस वन एस टू एस थ्री के बेसिस पे दी जाती है, सी की वैल्यू, सी इज योर एडिटिव, सी की वैल्यू क्या होती है आपकी, एफ प्लस डी होती है, और ये चीज भी जीरो हो जाती है अगर आपका जो लेंस होता है वो इनर, वो जो लेंस होता है वो नॉर्मल लेंस की जगह पे अगर हम एक दूसरा लेंस यूज करते हैं, जो हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था, अगर हम एनालिटिक लेंस यूज करते हैं तो ये जो सी की वैल्यू है वो जीरो हो जाती है। तो इन्हीं चीजों को आपको ध्यान में रखना है। साथ में एक और इम्पोर्टेंट चीज है कि ये सारे के सारे फिगर में जो बी है वो ऊपर की तरफ था, ठीक है, अब इन्हीं का वाइसा वर्सा हो जाता है कि जब बी पॉइंट है वो सरफेस में नीचे हो जाता है। तो अगर हम केस सेकंड की बात करें तो केस सेकंड में हम स्टीरियो रॉड के साथ कोई छिड़काई नहीं करते हैं, तो उस केस में हमारा कुछ इस तरीके से हो जाएगा, दिस इज ए एंड वी हैव दिस स्टीरियो रॉड एट बी, स्टीरियो रॉड इस तरीके से हो गया, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डालना है, यहाँ पे पहले एक्सिस ड्रॉ करनी है, फिर आपको S1 पॉइंट S2 पॉइंट ड्रॉ करना है, फिर आपको ये डिस्टेंस, क्योंकि आप रोटेट सेंटर से करोगे तो आपको क्या करना है, ये S की वैल्यू निकालनी है, दिस इज मस्ट बी योर X सो दैट यू आर 90 डिग्री, तो ये S आपका cos थीटा हो गया, फिर आपकी जो L होगी वो यहाँ से लेकर स्लोपिंग डिस्टेंस होगी, L तो आपकी स्लोपिंग डिस्टेंस होगी, ठीक है, स्लोपिंग डिस्टेंस होगी L, और आपको निकालना है d, विच इज द डिस्टेंस बिटवीन a एंड d। तो वहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देनी है कि इस सेकेंड केस में भी आपका कुछ नहीं चेंज होता है, सेम फार्मूला रहता है, सिर्फ और सिर्फ इसमें जो चेंज होती है वो होती है रिड्यूस लेवल एट b। अब रिड्यूस लेवल एट b क्या था, हमने ऑरेंज कलर के ट्रायंगल में डायग्राम बनाया था, दिस इज योर l डिस्टेंस, चलो येलो से करते हैं, दिस इज योर स्लोपिंग डिस्टेंस इज l, दिस इज योर d l, और ये आपका हो जाता है v, राइट। सेंटर पॉइंट से यहाँ तक की डिस्टेंस आपकी क्या है, h है, और इसके बाद जो ये बचा हुआ हिस्सा है वो क्या हो जाता है, हमारा z हो जाता है। तो जब भी आप रिड्यूस लेवल निकाल रहे होते हो b का, तो उस केस में आप क्या करते हो, उस केस में आप रिड्यूस लेवल एट a माइनस करेंगे, आप इसमें क्या करेंगे, रिड्यूस लेवल एट ए माइनस वी करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, वी माइनस होता है, वहाँ पे ऊपर में क्या हो जाता है, प्लस होता है, यहाँ पे वी माइनस होता है। अब अगर आप रिड्यूस लेवल एट ए आप इसको कन्वर्ट कर रहे हो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड से, तो वो आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि जब आप हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड करते हो तो उस केस में ये एक्स्ट्रा
हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड के अकॉर्डिंग अगर हम रिड्यूस लेवल एट बी निकालें तो विच इज इक्वल टू हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट एट ए। हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट किस तरीके से होगा, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट तो सीधा जाएगा, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट यहां से इस तरीके से जाएगा, ठीक है, ये इस तरीके से हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट जाएगा। यहां से लेकर यहां तक की डिस्टेंस आपकी जो है वो कितनी है, वी पॉइंट है, ये यहाँ पे है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट एट ए माइनस माइनस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वी वी में से आपने क्या किया माइनस करा, वी में से आपने आपने एच भी माइनस किया और जेड भी माइनस किया। तो ये चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि आपको चीज़ ध्यान देनी है, क्योंकि आप निकाल किसका, इसका निकाल रहे हो, ठीक है। तो V में से आप ये Z और H को यहाँ पे प्लस कर दे रहे हो बेसिकली, तो ये अगर मैं ब्रैकेट करूँ तो ये इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पे बस थोड़ा उल्टा हो जाता है ऊपर वाले केस में, केस सेकंड में अगर हम बात कर रहे थे जब हमने ऊपर की तरफ डायग्राम बनाया था, तो उसमें हमारा Z प्लस हो रहा था, ठीक है, और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, नीचे है तो Z, ये तो नीचे है, तो इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें हमें माइनस करना, ये ओवरऑल माइनस बाहर आ रहा है, ठीक है। आई होप यू अंडरस्टैंड दिस केस सेकेंड। केस थर्ड में भी हमें यही चीज़ करनी होती है, बस आप जब इसको न्यूमेरिकल करोगे तब आपको समझ में आएगा, एंड इट इज़ अ मैटर ऑफ योर न्यूमेरिकल दैट हाउ दिस सिचुएशन आर चेंज। आई होप यू जस्ट स्टिक विद दिस डिस्टेंस फॉर्मूला एंड द रिड्यूस लेवल, क्योंकि जो रिड्यूस लेवल का है वो हम ऑलरेडी लेवलिंग में पढ़ चुके हैं, तो उसको हम यहाँ पे ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे, क्योंकि फिर लाइन डायग्राम में प्रॉब्लम हो जाएगी। अभी सिर्फ आपको स्टिक रहना है डिस्टेंस मेजरमेंट में। सो दिस इज ऑल अबाउट द टैकोमेट्रिक